हेलो मिस्टर चंद्रा, प्लीज पिक अप द कॉल। चंद्रा जी कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं, कृपया फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहते हैं, प्लीज पिक अप द कॉल। आपके चाहने वाला का कॉल आया है। मिस्टर चंद्रा प्लीज पिक अप द कॉल। आप जहाँ भी हैं कृपया कॉल उठाइए, नहीं तो कॉल कट जाएगी। प्लीज पिक अप द कॉल मिस्टर चंद्रा।